दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि सैमसंग M01 मोबाइल का एयर स्पीकर किस तरह तब्दील करेंगे। दोस्तों सबसे पहले आपने इसका सिम ट्रे निकालना है। सिम ट्रे निकालने के बाद इसका बैक कवर खोल लें। बैक कवर खोलने के बाद इसके ऊपर इससे के जितने भी पेज है सारे पेज खोल लें, एक भी पेज बाकी नहीं रहना चाहिए। पेज खोलने के बाद सबसे पहले आपने इसकी बैटरी को डिस्कनेक्ट कर देना है। उसके बाद इसका डिस्प्ले वाला जैक निकाले और उस एंटीना केबल का जैक निकाल कर इसका जो मेन बोर्ड है मोबाइल के पैनल से बाहर निकाल दे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये इसका एयर स्पीकर है। अब इसको बाहर निकाल दे और इसमें दूसरा नया एयर स्पीकर लगा ले। दोस्तों इसको बिल्कुल इस तरह लगाना है जिस तरह ये लगा हुआ था। स्पीकर लगाने के बाद इसका मेन बोर्ड मोबाइल के पैनल में दोबारा लगा ले और इस पर डिस्प्ले वाला जैक लगा ले और एंटीना केबल का जैक लगा ले। और आखिर में बैटरी को कनेक्ट करके इस पर कवर लगा ले। तो दोस्तों कवर लगाने के बाद इस पर पेच लगा ले। तो इस पर आपने वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने इससे उतारे थे, दूसरे पेच नहीं लगाओगे, क्योंकि अगर आपने इस पर बड़े पेच लगा दिए तो नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। पेच लगाने के बाद इस पर कवर लगा ले। कवर लगाने के बाद इसमें सिम ट्रे लगा ले। तो दोस्तों वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।